डियर स्टूडेंट्स, हमारे आज के तकरीबन तमाम टेस्ट कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन आखिर में हम जो है वो दो बच्चे मुझे नज़र आ रहे हैं। कोशिश मैं करूँगा कि इकट्ठे हम जो है वो इन दोनों बच्चों को भी चेक कर लें। हारिस और वारिस, आप आ जाएं बेटा, दोनों बच्चे मेरे पास। वालेकुम सलाम। बेटा जो है वो हम अलग अलग आप लोगों को चेक करने की बजाय हम आप लोगों को कोई एक ही लेसन दे देते हैं। दोनों जो है वो आप अपने कंप्यूटर्स पर बैठ जाएं और देखें कि आप में से कौन सी स्पीड बेहतर है। आपको क्या लगता है, आप बेहतर हैं या वारिस बेहतर है? करके पता लगेगा। वारिस, कंपटीशन किया है कभी आपने? क्या कौन बेहतर है? अगर आपने कंपटीशन किया है, दोनों ही जीत जाते हैं। बेटा मैं गेम के कंपटीशन की बात नहीं कर रहा, वीडियो गेम की बात नहीं कर रहा, मैं टाइपिंग। कभी ये इसकी स्पीड आगे होती है, कभी मेरी होती है। चलें आज हम चेक करते हैं। बुक्स आपकी हैं, चलें बुक्स मैं बाद में इसको देखता हूँ, रफ कॉपी पे लिख लेते हैं। आप हारिस चले जाएं परले पीसी पर, आप आ जाएं वारिस इस पे। और आपके लिए कौन सा लेसन दे दें आपको? होम रो या FJD के? चलें FJD के ले लें, कोई बात नहीं। सिर्फ हम ये चेक कर रहे हैं कि आप दोनों में से बेस्ट कौन है। इन्हें फलमाएं जी दोनों बच्चों को। ये दोनों बच्चे वीडियो गेम्स ज़्यादा खेल रहे हैं और टाइपिंग जो है वो कम कर रहे हैं। अभी देखेंगे इनकी टाइपिंग में कुछ हाथ चल रहे हैं। वारिस शुरू करें बेटा, दूसरे को देखने की बजाय आप अपनी गेम शुरू करें। वेरी गुड, मुझे लगता है कि आप कंपटीशन करेंगे दोनों। किसी का भी पहले विन हो बाद में हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हम बाद में देखेंगे कि स्कोर किसका ज़्यादा है। जिसका स्कोर ज़्यादा होगा वो जीतेगा। आप चूँकि किड्स में शामिल हैं, आपको कुछ रायत भी है और आपके लिए कुछ इनामात भी हैं। शाबाश। जी हारिस कंप्लीट हुई है आपकी? अच्छा जी। हारिस की कंप्लीट हो गई है जी, 36। अभी देखते हैं वारिस क्या स्कोर दे रहा है। FJD के कंप्लीट करें बेटा, बिल्कुल इसमें ना जाएं। कौन सा है लेसन? 29। अच्छा जी हारिस, आपका स्कोर है बेटा, बोल दें ज़रा क्या है? ये तो FJD है। आप कौन सी कर रहे हैं? आप सिर्फ FJD कर रहे थे? नो बेटा, FJD के था, पहला लेसन था पूरा आपने, तो इसीलिए तो आप जीत गए शायद। ये तो चीटिंग हो गई है भाई, इसमें जो है वो इसको तो दोबारा करना पड़ेगा।